सारा को सगुन जहर आसाया पे जो बेस रन पर आला नफा रे तेज ब्लॉग रे पे जो सगुन दाराम तेज और मॉर्निंग वॉक ले हेजना अच्छा और नुई तारा ताले तेहनी बर्थडे बॉय है सना तेहनी बर्थडे करना ताय सोना हा और जो के विश पे सोना के बर्थडे बॉय ताले और तब ठीक है तो मॉर्निंग वॉक ले हेजना iya morning walk le hejakana ado kay dara morning walk hoyuga uske bad abon jakan morning walk ko do hoyina nito do orak sele chalak kana adi sakto udgare ne inya ar chando alha me har padak kana se noi sona ho pura football khela ka sona ho chota banar football kin khela ka pura udgar god kana ठीक है तबे तानम का आनखन मॉर्निंग वॉक खजल है जना आनी तो दिन आटा में सिपी है आटा अरी सिपी है मतलब सिपी लगे आटा हम अगो कहीं दाम अगो कहीं अन्यू लगे दाम अगो कहीं और सितुम करना से जस्ती था उना से का दाम के न्यू न्यू हो गया और इन द मॉर्निंग वॉक खजे करिए जहां हम यूरसा धरा दागे न्यू नौ तरह दाइने गो का नौ द न्यू दा कना कहीं और मिट्टी नौ ना दो हुडिंग गिलास कना नौ रे तो आटा सिपी लगे दाइने गो नॉय सना गिलास नॉय ना तो दाई अगू कान्यू दा आदो ठीक गया तो आटा सिपी तो तेज तो अटी हरा बरो धारा रे हिनाया तेज मेने लगन धारा ऑफिस चला इन सिका तो 8टा साढ़े कना और उतु तो ठीक है कहीं से तो आटा सिपी गदा और उतु और रोटी मिदा दिन बना गदा दूध हलो बाकी ना अंडा होती की बाकी ना उना सिका तो नौकिन कमी लेगा उसके बाद हाँ इन पर हाँ बन जापा हाँ दिन नाश्ता बड़ा जा तब ठीक है नीता उतर और इनांग जहाँ का मिता पे आटा को सिपी करते रोटी बनावा냐 तब रोटी को हुई ना उतु को इसिन किया और नीतो तो इन और सोनाली नाश्ता करना सोना तो नीतो के जस्ट नीतो के नाश्ता हुई अंते चला है ना और इन रोटी जम बाकी पे ना हम और दूध हो लोलो लगा के रोटी हो लोलो लगे ऐसा लगन लगन जम हुई ऐसा बेस सिबिल बुझा और छोटा में होला को बन दिखा करना होला हो छोटा जपिक के तेज जपिक के मॉर्निंग वॉक खोले है जना और उसके बाद होला हो सब तो खेल का कि ना तेज सब तो किन खेल का फुटबॉल किन खेल का और इनांग छोटा सोना किन उद्गार छोटा छोटा बिन निकाल सोना उद्गार इका सेता खज दर काकेन से खेल काकेन इका बेस्ट किन उद्गार कना इका द पाले छोटा तो पाले पंखा लतार दुरुब दुरुब इका बेस पाले बुझाव किया इका उनी तो ओडे गे जपित किया और रेंगे झोरगे जितना था हर हिजु कना से का हर गे सोना मेने पापा रेंगे कना जहान जो माता रे आदम ताकिन कना ठीक है तबे ओड़ा चला पे इन बाजार कते चला कना इस तरह बिने आदो बन अगुआर किना बारे बन अगुआर किना था सोना मिट्टी और छोटा मिट्टी का बना और इने किन जम किया और छोटा तो पाले लांगा कना और पंखा लतार दुरुब दुरुब पाले बन जम कर देखा और बेस धरा बुझा के दाको न्यू के पाले बेस धरा बुझा गया इनका उनी तो जपित किया और छोटा तो जपित किया सोना तो बांगे उनी तो नाश्ता है ना जस्ट और इन तो नाश्ता दिन बाकी है ना और तबे ठीक है चलो इन तो नाश्ता लेंगे और तो दूध हो गरम गरम के जहाँ तीन लेके दूध हो गरम गया और रोटी हो उर्गुम गया एक बेस बुझा उनका गरम गरम जम था तो मड़ा इन को नाश्ता लेंगे उसके बाद आप सलाई जमाए तो किचन से रह जाकना और नोतरे नितो इसिन बसांग और तेहन दो बिरयानी बनागे जहाँ का तेहन सोना जन्मदिन करना एखा सोना में इन बिरयानी जमाई एखा उन्हें अड़ी कुसिया बिरयानी आदो ओना चिका चिकन बिरयानी बनागे और आलू को अंडा को जो एमने एखा ओना चिका आदो जो खन मांग तो प्याज फ्राई चिकाते प्याज फ्राई अड़ी सख्त समय लगावा एखा ओना मांग फ्राई उसके आलू को संगे के रेडी को तब चलो फर्स्ट प्याज फ्राई लगे और तेहन दो बिरयानी ना रेसिपी दिखा भी अड़ी सिंपल ते बना इन चलो हाना हाँ बी एमा अड़ी सिंपल तरीका इन जहाँ तीन सामान तहना बना और तब दिखा तेहन और नोते दो प्याज फ्राई लगे दो चिका पुनिया प्याज हताव का जहाँ हुडिंग हुडिंग गेद का नोते चाले हो लहर ठीक कई बिरयानी लगे जो तैयारी हुई करना और नोते सुनुम ललोना और नित दो प्याज फ्राई नोगा और प्याज आराग धारा मा इन घड़की फ्राया चरहा धारा और तबे नॉय प्याज बेस्टिक फ्राई ना और नित दो ओडोक साइड और नॉय तरह प्याज दो फ्राई हुईना और जहाँ सारेज अकाना नॉय तरह सारे सुनुम तुरी सुनुम ओनारगे नितो दो आलू एम इन और आलू दो बारिया हताव के जहाँ तला तला रे गेद के दिखा पुनिया कना और तबे नॉय बेस्टिक फ्राया गोटा से आरा नोगमा और गोटा से नॉय आरा कना अड़ी चरहा गया और तबे नॉय नितो दो नॉय दो ओडोका और सारे सुनुम रे नितो दो बिली ओना हो फ्राई नोगी ऐसे दो बिरयानी दो बिली दो बाको फ्राई आदो सोना दो नाम कना दो इन दो फ्राई खातिर गे और तबे नितो दो नोडे दो तेजपत्ता दालचीनी
और लौंग इलायची और काली मिर्च एम के ओना साथे प्याज एम के मिट्टी और प्याज कलर अचुआदा कलर अचुआकना और नितो दो नोआरे जहाँ आदा रसुन गेद कई से ओनागे मरीच को मिसा मिसी ओनागे एम के और ओना बेस ठीक घंटा मिक्स नोआ इसिन जोगमा और निया तो जहाँ बांगे नॉर्मल जहाँ का उतु बन इसिना इनकागे और तबे नॉय जो हुई है नितो दो जिल एमया ना दो सिम जिल कना जहाँ का चिकेन बिरयानी लेकिन और तबे नोआ घंटा मिक्स इन और नोआ तो ढाकन काते दो कई चेन हो बन एमया एखा नोआ जिल को जहाँ तीन दा ओडोक उसके आरो बुलुंग के एमका आरो दा ओडोक और तबे नॉय बिना बुलुंग एम तेगे नॉय चेहरा गे दा ओडोक कना और तबे नितो बुलुंग को एमया बुलुंग दो आदा मा इन हिसाब एमया और जहाँ नांग आलू फ्राई करते दो लेन थान ओना आलू हो एम इन नितोगे और नोआ को घंटा मिक्स और ढाकन करते दो कई खाज आलू हो बेस ठीक इसिनोआ और चिकेन मा ओना दाते इसिनोआ और तबे निंके देखा दो आलू ऐसे आलू मा इसिन अकान गया और नापाय आलू इसिनोआ और तबे नोते रे नोय खड़ा मसाला को हताव गई जहाँ नांग हताव लें इन कोगे और नोआ दो दाका लगी ना नते दो चावले दाका इसिनिया और तबे एकदम दा बेस ठीक गरम अकाना और नोते जिल उतु हो नोय दा नोआ खन ओडोक कना और नोआ दो ढाकन करते आरो दो कई और कई इसिन जोगम और कई ओडोक और नते दा हो ललोयना पूरा खोलता हुआ पानी जहाँ पूरा हेडेजोग कना एखान नितो दो चावले एम इन जहाँ इनांग लहल लेन थान देखा पिगिन थान ओना चावले गिन एमया और ओने मसाला को देखा पिन बुलुंग एम की तेजपत्ता लौंग इलायची और काली मिर्च इनागे और दालचीनी एम की और तबे नितो दो जो चावले एम की ओना चिका घंटा की और ढाकन करते दो लेन और मिदो ढाकन करते हेडेजना इन परे नोआ दो और तबे और कई और नॉय नितो दो दाका हुई कना और निके दाका दो इसिनोमा पूरा हो ओना जहाँ नॉर्मल अब बन जमा उनका तो बांग इसिन नोआ बिरयानी दाका दो ओना को कई कटेज धारा के तहन मा और नोते हो जिल हो हुई कना और नितो दो जिल रे मसाला एम इन नोआ दो ससांग धनिया जीरा और बिरयानी मसाला इनागे एम इन चेन हो बांगे और हानते दाका हो इसिन कना और तबे ओना दाका हो कई धारा ठंडा ᱧᱚᱜ ᱚᱪᱚᱜ और तबे नोते मसाला को घंटा मिक्स की और नितो दो दाग दुल और दाग दो जहाँ जहाँ लेका रासे और बांग और हेडेज ओचो की नॉय और नपाय को हेडेज अकाना और आलू हो बेस ठीक इसिन अकाना और तबे नितो दो नोआ मिट्टी गिना रे बाटी रे ओडोक की और कई दो कंती रे दो कदाई और ग्रेवी कई कंती रे ताहेन गया चिकाते ओना कई हाँ भाप ñoगे हाँ ओना चिका और नोते दो बिरयानी मसाला कना और नोते प्याज और नितो दो चलो नोआ दाका दो इमाኝ नितो दो कंती रे और इᱧामतिन कंती के सेना धरा और उनका बेस सेना बचुआनी एखान नोय कंती रे दाका इमाኝ और जहाँ नारे को उनका सेना धरा रे ताकि बनाव रे बेस ठीक बन बना दाड़े में एखान इᱧातिन दो सेना धरा दो कंती के ना तबे दाका एम हुई कई नितो दो बिरयानी मसाला एम इन और उसके बाद नोआ दो प्याज एम जहाँ प्याज फ्राई करते दो ले इन और नितो दो जिल उतु इमाኝ और जिल जहाँ करे बचुआनी इन करे के और निया प्रोसेस के चला दाका इन पर बिरयानी मसाला इन पर प्याज इन पर जिल इनका गे और पूरा जहाँ तीन अब दरकार उना हिसाब बन बनाव इदिया इनका से बिरयानी मसाला को गोटा तहना और नॉय हुई कना चेतन उतर नोआ दो चेतान रे अंडा एम कई और निका खाय दो बिरयानी मसाला हो बेस ठीक गोटा गे चला इन चेका नितो के किचन को जी हेजना और नितो बिरयानी को तो बनाव हुई के और अड़ी घड़ी के कना ले तेन जहाँ का बिरयानी रे मा समय के जहाँ ता गया बना रहे ओना पे दाते बनाई मी तो फ्राई में ये प्याज फ्राई में उसका उतु इसिन में दाका इसे रेखा पे दा और उसका आरो ना मिक्स पून दा को तो ओना चिका अड़ी समय लगा गन गया और तबे ठीक गया चलो नितो इन लगन लगन इन गोदा और सोना और छोटा तो बना हर की नुमा कना और छोटा तो ले मेट चिका का नो ना में नॉय उल्टे बनी लिखा नोंडे नोआ मेट चिली चोको गेर का दे तुड़ का दे को फुलाव कना ताई और तबे ठीक गया तो इन गोदा चिका तो नुकिन हो रेंगे किना और घड़ी को कनाले और ऐसे दिन पे तेन अड़ी लेट रे हेना लिया सोना हन ओई बर्थडे बॉय तले सोना डिमांड ते तेन दो बिरयानी हुई कना और तबे ठीक गया सेटा और तबे ठीक है चलो इन बड़ा कर लेन के लगन लगन रेंगे बिना से हाय ठीक है और तबे नॉय तारा ताले बिरयानी हुई कना और अड़ी सिबिल गे नेलो कना और सो हो संधार धारा के सो कना जहाँ लेका नॉ बासमती राइस कना एका नियम सो ᱧᱚᱜ गया बिरयानी चावले और तबे नॉ दो छोटा लुआय कना और एकदम अड़ी चरहा नॉ चावले पूरा दाना दाना खिला खिला इसिन कना और तबे छोटा जहाँ लेका जम सने उनका गे जमाय आदो छोटा दो मेन इन दो पीस दो जिल दालम मई इन दो मेना अंडा सुमुंग गे मई में खाना चिका छोटा दो अंडा सुमुंग इमाय कना और तबे नॉ दो छोटा थरी कना ताई
और निये परे हाँ सोना लुआइन छोटा लु परे दाका ले जमे हाँ सोना और छोटा मांग मागिन कना इन परे हाँ इन जमा और बिरयानी की अगू का तब देखा दाका को जम हुई ना दाका दा बिरयानी को जम हुई के आले आ सोना तकिन जम जमिन देखा के गया तारमते इन जम जो वीडियो बन बनाला चकाते देखा पिए तैन और सोना छोटा के इन मादे दिन दिन के छोटा दो तकिन जो मैंने मम्मी आम के जमन में खुशी धरावनी बुझो और तब हो इन बिरयानी में पिनल के सिंपल ते बिरयानी बनाव के इन दो सिंपल के बनाई नाना को बन एमा सिर्फ इन दो प्याज आलू इन तहन मा और बिरयानी मसाला तहन मा और जहाँ नॉर्मल मसाला उतु जो इन और चेन दरकार बांगा और मैंने हो काड़ा मसाला इन को कजी जहाँ लौंग इलायची को तेजपत्ता को इन को चेन बांगे और नई तरह अगू का इन को और गुलाब पंखुड़ी ते इन को है मीठा उतर दालचीनी लौंग को जीरा को ढेर हेना गया तो बी आले से मीठा अदर तो एकदम बिल्कुल बै सुट लिया जम कर सोम अड़ी चेहरा सोआ लेकिन जम कर खा लाज फुला फुला गले बुझावा एका चिका आले सिंपल तहना बिरयानी और इन अड़ी सिंपल तक बनाव बट सिंपल और लेकिन सिबिला ओने मेन कथा तो और सिंपल बनाव इनका उन हाना एम अगर फैमिली मेम्बर बको जम दाड़े खान बाटी को एका चिका तो सिंपल के बनाव आले ले जम दाड़ेमा आले बेस ले बुझावा इनका के बनावा और तब ठीक है और तेहन मा सोना बर्थडे खातिर तीन स्पेशल ताले बिरयानी हुईना और अड़ी दिन पर बिरयानी बनाव ले था जनवरी महीना रे जखन इको पार्क ले चलाना अच्छा ठीक है ओना लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे एम कहीं आप ओना पे नेल दाड़िया और तब ठीक है और तेहन ब्लॉग तो नोडे के मुचाद गई माले मानावा एखा ओना चिका दिन गई गया ओना दो बनावኝ और नो ब्लॉग तो नोडे के मुचाद अड्डी लंबा हुई kana बिरयानी में अड्डी लंबा गया से ओना चिका ओना रेसिपी दिखाओ कहीं सोना चिका अड्डी लंबा कान गया और तब चलो नोडे मेन मेन ते 2 मिनट हुई गदो kana और तब ठीक गया चलो तेहन ब्लॉग तो नोडे के मुचाद चलका पे बुझा का कमेंट करते ले भी और तब ठीक गया नपाय तहन पे बेसल तहन